يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صاحب القبر الأعظم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تحيون تموتون وكما تموتون تحشرون. بزرگان محترم، علماء کرام، حفاظ کرام، بزرگوں اور دوستو، آپ کے سامنے قرآن مقدس کی آیت تلاوت کی گئی، حدیث پاک پڑھی گئی. اس وقت کوئی تفصیلی بیان کا پروگرام نہیں ہے. آیت مبارکہ سے متعلق بہت اہم باتیں مختصر طور پر عرض کی جا رہی ہیں بغیر کسی تمہید کے. یا ایھا الذین آمنوا، اے مومن مرد اور مومنہ عورتیں. میرے پیارے بھائیو، بزرگو اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی مومن تو اللہ تعالی ہیں. میرے پیارو، آ جاؤ، محمد رسول اللہ آپ کو بلا رہے ہیں کہ آ جاؤ، مل کر بیٹھو. میں نہیں کہتا، اللہ کے لاڈلے پیغمبر بلا رہے ہیں کہ جب میرے دین کی بات ہو، مجھ سے محبت ہے، تم بات مان لیا کرو، مل کر کے بیٹھو، تبھی اجر و ثواب کے مستحق بنیں گے. آ جاؤ باہر بھی جو احباب ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مومن اللہ تعالی ہیں. قرآن میں اللہ تعالی نے اسی کو بیان کیا، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن. وہ خالق و مالک، پروردگار عالم کی ذات، جو اپنے بندوں اور بندیوں کو جہنم سے نجات دینے والی، مومن امن دینے والی، اپنے بندوں کو ہر مصیبت اور مشکل اور پرابلم سے نجات دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ تعالیٰ نے حضور پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے یہ کہ اتنا اونچا خطاب ہمیں آپ کو ملا. کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہم السلام دنیا میں تشریف لائے، اللہ رب العالمین نے کسی کو اتنا اونچا خطاب عطا نہیں فرمایا. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے اور بندیاں، جب تم مجھ سے ڈرتے ہو اور مجھ سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑ دیتے ہو، گناہوں سے بچتے ہو، میں تم سے اتنا خوش ہو جاتا ہوں، خوش ہو کر کے میں تم کو اپنا مبارک نام عطا کر دیتا ہوں. یعنی میں خالق اور مالک پروردگار اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں خالق مالک پروردگار، میں مومن ہوں اور میں اپنے نام سے تم کو پکارا کروں گا. کہیے سبحان اللہ. پوری زندگی اگر اسی ایک انعام پر ہم سجدے میں گرے رہیں تو میرے پیارے بھائیو، اللہ کی اس عظیم الشان نعمت کا شکریہ ادا نہیں ہو سکتا. اسی فضیلت کو سن کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور بہت ساری فضیلتیں تھیں اس امت کی، لیکن یہ فضیلت بھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نام سے اس امت کو پکارا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پروردگار عالم سے درخواست کی کہ میرے ذمے جو رسالت اور نبوت کی جو ذمہ داری ہے، آپ اس کو واپس لے لیں اور مجھے امتی بنا دیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ میں بھی اس عظیم شان خطاب کا مستحق بن جاؤں. تو میرے پیارے بھائیو، بزرگو اور دوستو، قرآن مقدس کی آیت جو تلاوت کی گئی، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے. اور یہ رمضان کا عظمت والا، قدر و منزلت والا مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں متقی بنانے کے لیے فرض فرمایا، لعلکم تتقون. اگر رمضان کا یہ مقدس مہینہ مل گیا ہمیں اور ہم متقی نہیں بنے، مومن نہیں بنے،
तो हमसे बढ़कर कोई बदनसीब हो नहीं सकता। मेरे प्यारे भाइयों, हम सिर्फ नेक आमाल से मुत्तकी नहीं बन सकते, नेक आमाल से हम मोमिन नहीं बन सकते। इंसान जो है मुस्लिम तो रहेगा, लेकिन मोमिन का मकाम बड़ा ऊंचा मकाम है। तो मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, जब तक हम गुनाहों को नहीं छोड़ेंगे, गुनाहों से नहीं बचेंगे, चाहे कितनी ही हम इबादत कर लें, ये सारी इबादतें एक एक गुनाह एक एक महीने की रमज़ान की इबादत को लेकर के चला जाएगा। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है कि बहुत से उम्मती आएंगे नबियों में से अल्लाह ताला के दरबार में, तो वो बड़ी खुशफहमियों में मुब्तला होंगे कि उन्होंने नमाज़ों का अहतमाम किया, अल्लाह के ज़िक्र का अहतमाम किया, लेकिन गुनाहों से नहीं बचे वो। तो जब आएंगे उनके दिल में ये होगा कि मैं तो पूरा वक्त एक एक कुरान की तिलावत रोज़ाना रमज़ान में कर लिया करता था, 5 पारे 10 पारे, बहुत अजर सवाब लेकर के मैं आया हूँ, मेरे लिए तो नजात यकीनी है। वहीं पर जो है वो इंसान जो है तबाह हो जाएगा, क्योंकि हाल ये है कि कद शतमहादा, नेक अमल तो उसने बहुत किया, कुरान की तिलावत और ज़िक्र अज़कार, नवाफिल अवाबीन, चाश, तहज्जुद, सारे नवाफिल जो है वो अदा करता रहा, लेकिन गुनाहों से नहीं बचता था। किसी को गाली देने की आदत थी उसको, किसी की गीबत करने की आदत थी उसका मिजाज। बाज़ लोगों का जब मिजाज होता है तो वो सबकी गीबत करते रहते हैं और दलाइल के साथ गीबत करते हैं। ये बिल्कुल तहकीकी बात मैं बता रहा हूँ कि वो आदमी जानी है, वो आदमी शराबी है, इसमें झूठ नहीं है। मेरे प्यारे भाइयों, कि अल्लाह ताला ने तुम्हें अपना जासूस मुतय्यन किया, अल्लाह ताला ने अपना वकील बनाया कि तुम मेरे ऐबों के, मेरे बंदों के ऐबों को टटोलोगे। तुम हमें और आपको तो हुक्म दिया था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब तुम अल्लाह के बंदे और बंदियों के ऐब पर पर्दा डालोगे, परवरदिगार आलम पूरे आलम के मजमे में मैदान महशर में तुम्हारे ऐबों को छुपा देंगे, पर्दा डाल देंगे, कोई तुम्हारे ऐबों को जान भी ना पाएगा और मफरत का फैसला फरमा देंगे। मेरे प्यारे भाइयों, अब देखिए यहीं पर रोज़ा हम रखते हैं, एक गुनाह जो आम है उससे लोग बचते नहीं और उसको गुनाह समझते नहीं, बदनज़री। ज़िना करने में जितना गुनाह होता है, बदनज़री में गुनाह होता है। मान लीजिए रोज़ा, रोज़े की हालत में एक मरतबा बदनज़री नहीं होती, हर उम्र वालों से ही बदनज़री हो जाती है। और कोई इंसान ये समझे कि मुझसे बदनज़री नहीं होती, वो इंसान मुतकब्बिर भी है, झूठा भी है। क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला जानते हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए से बताया गया कि आपके उम्मतियों से ये गुनाह होते रहेंगे, ये बदनज़री उनसे हो जाया करेगी। एक मरतबा, दो मरतबा, मिसाल के तौर पर हदीस में आता है कि एक मरतबा अगर किसी गैर महरम की तरफ निगाह उठा करके देखा, एक नज़र का मतलब एक मरतबा आँख बंद किया और खोला, अगर उसने निगाह झुका लिया तो इतना बड़ा अजर है और इतनी बड़ी उसको जो है सआदत हासिल होती है कि सिर्फ बदनज़री निगाह पड़ गई अचानक, अल्लाह के खौफ से वो गुनाह से बच गया, उसने निगाह फेर ली, निगाह झुका ली, तो 70,000 नेकियाँ उसके नाम आमाल में लिख दी जाती हैं। कितनी बड़ी सआदत की बात है। हम अगर अजर व सवाब कमाना चाहें, हासिल करना चाहें, तो हमारे सामने सीरत है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मेरे प्यारे भाइयों, और बाद गुनाह वो हैं कि जिसको लोग गुनाह समझते ही नहीं, जैसे मिसाल के तौर पर ताली बड़ाई तकबुर, ये गुनाह ऐसा नहीं है कि ये गुनाह में कोई मुब्तला ना हो,
जिस तरीके से इंसानों को बुखार आता है, तकब्बुर भी लोगों के दिलों में पैदा होता रहता है। कोई इंसान ये कहे कि जैसे मिसाल के तौर पर बाद लोग दावा करते हैं, मैं कभी तकब्बुर नहीं करता, किताबों में लिखा हुआ ये अलामत है कि उसके दिल में तकब्बुर का पहाड़ मौजूद है। कोई दावा करता है कि पूरे सूरत में कोई मुझे बता नहीं सकता कि कभी मैंने झूठ बोला हो, कभी मैंने वादा खिलाफी की हो। अरे मेरे प्यारों, ये दावे हम करते हैं नहीं करते हैं लोगों के सामने, ये क्या है? तकब्बुर, दिल में तकब्बुर है। और उसको चाहिए क्या था? ये अल्लाह का फ़ज़्ल एहसान है कि मैं बचने की कोशिश करता हूँ गुनाहों से, अल्लाह ताला मुझे गुनाहों से बचा रहे हैं। वरना अल्लाह की मदद न होती, अल्लाह ताला मुझे गुनाहों से बचने की तौफीक न देते, तो शैतान न मालूम किस हलाकत में, तबाही में, बर्बादी में ले जा कर के गिरा देता। तो मेरे प्यारे भाइयों, मुख्तसर तौर पर चंद बातें अर्ज करता हूँ, गौर से सुने। जैसे मिसाल के तौर पर इसको जिस तरीके से रोज़ा फ़र्ज है, दिल से किब्र को, ताली को निकालना फ़र्ज है, नमाज फ़र्ज है, ऐसे ही। और ये अल्लाह ताला को इतना नापसंद है कि अल्लाह तबारक व ताला जानी को मोहलत देते हैं, शराबी को मोहलत देते हैं, तारिक सलात को मोहलत देते हैं, तारिक सौम को मोहलत देते हैं। अब मेरा बंदा अब तौबा कर लेता है, अब तौबा कर लेता है। लेकिन हदीस में आता है, अल किब्रिया और रिदाई, बड़ाई ये मेरी चादर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो इसमें दाखिल होने की कोशिश करता है यानी तकब्बुर करता है, मैं उसको जो है मलियामेट कर देता हूँ, अज़ाब में मुब्तला कर देता हूँ। और वो समझता नहीं कि अज़ाब किस शक्ल में आता है। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ जो है उसमें दिवालिया निकल जाता है, दुकान चलती नहीं, लॉस होने लगता है। वो समझता नहीं कि किस गुनाह की वजह से, गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला नेमतों को छीनना शुरू कर देते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये लॉकडाउन, ये बीमारी, ये हालात जो आए हैं, जिसने पूरी दुनिया को बेबस करके रख दिया, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें आखिरत की तैयारी के लिए, नदामत के आंसू बहाने के लिए, तौबा इस्तिग़फ़ार के लिए मौका अता फरमाया, हमें इस मौलिक बीमारी से बचा दिया। वरना एक एक छोटे छोटे गांव से 10-10 मैत एक साथ एक नमाज के बाद निकल रही थी, जनाजा उठाने वाले लोग नहीं मिलते थे, मज़दूरों को मुतय्यन किया जाता था, वो भी तैयार नहीं होते थे। मेरे प्यारे भाइयों, बम्बई के अंदर खानकाही निज़ाम 10 रोज चलता है, 10 रोज तक एक मिनट सोने का मौका नहीं मिला, न दिन में न रात में, क्योंकि बम्बई वालों का दिन तो रात में होता है। पूरी रात एक एक मिनट के लिए अपने इसबाक के लिए मालूम करने के लिए आते हैं। सुबह ज़िक्र की मजलिस इज्तिमाई, एक अदीम मजमा हज़ारों का, फिर उसके बाद इशराक का वक्त हो जाए तो फिर हर तरफ से, कल्याण से, भिवंडी, मालेगांव, हर तरफ से लोग आने वाले, तो मैं इसबाक लेने के लिए, तो बेचारे कहते हैं हम 5 घंटे सफ़र करके आए हैं, 3 घंटे, तो बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल मुतासिर हो गई, मैं बहुत बीमार हूँ, लेकिन अल्लाह ताला हिम्मत दे रहे हैं, 2-4 बातें आपके सामने अर्द कर रहा हूँ। देखिए, चंद चीज़ों से हमें परहेज़ करना होगा। एक तो अलगीबत व अशद्द मिन अज़्ज़िना, गीबत ये जनाकारी से बड़ा गुनाह है, क्योंकि जिसकी गीबत की है, जब तक वो माफ़ नहीं करेगा, ये गुनाह माफ़ नहीं होंगे। और जिना अगर हो गया, ये बंदे और अल्लाह के दरमियान मामला है, अल्लाह ताला जब चाहेंगे माफ़ कर देंगे। और दूसरी बात ये है मेरे प्यारे भाइयों, हमें गुनाहों को छोड़ना हो, गुनाहों के छोड़े बगैर हम मुत्तकी बन नहीं सकते, गुनाहों को छोड़े बगैर हम मोमिन बन नहीं सकते, गुनाहों के छोड़े बगैर हम जो है अल्लाह के वली बन नहीं सकते। और मेरे प्यारों, अगर हमने गुनाहों को छोड़ दिया, चाहे नफली इबादत में हमसे कुछ कमी हो जाए, तो कोई फिक्र घबराने की बात नहीं। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तहज्जुद की नमाज मत 12 रकात पढ़ी, 4 रकात पढ़ लीजिए, लेकिन आपने गुनाहों से बचने का अहतमाम कर लिया, तो आपको विलायत का मकाम हासिल हो जाएगा।
और एक सुन्नत जो हमसे छूट रही है, ये खौफ खुदा से रोना, अल्लाह के खौफ से रोना, ये सुन्नत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। शैतान हमें बहुत सारे नेक काम में लगाएगा, कुरान की तिलावत है, ज़िक्र है, सलात तस्बीह है, सलात हाजत है, लेकिन वो तौबा नहीं करने देता। तौबा करने से जो है कि भई ये पारा मुकम्मल कर लो, दो रकात नफिल पढ़ लो, दो रकात और तस्बीह जो है हम पढ़ लें। मेरे प्यारो, शैतान चाल से हमें हलाक करना चाहता है। जैसे मिसाल के तौर पर तौबा, इस महीने का नाम शहरुत तौबा भी है। मैं गैर मुरत्तब चंद बातें आपके सामने अर्ज करता हूँ, क्योंकि अगर किसी एक मौजू पर मैं बयान करूँ तो जो है घंटों उसके लिए चाहिए। बस ये है कि इस महीने का नाम शहरुत तौबा है। अगर इस महीने में हमने तौबा का अहतमाम नहीं किया तो हमने रोज़े का हक अदा नहीं किया, रोज़े से हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये महीना है तौबा करने का और तौबा कबूल होने का। हमारे परवरदिगार का दरबार रात दिन खुला रहता है, और जब कोई बंदा और बंदी तौबा करते हैं तो अल्लाह ताला इतने खुश होते हैं कि उस खुशी में आसमान को मुज़य्यन करने का हुक्म दे देते हैं। फरिश्ते एक दूसरे से मालूम करते हैं कैसी सजावट हो रही है, तो बात फरिश्तों को नहीं मालूम होता, वो किसी और ड्यूटी पर होते हैं, तो बताते हैं कि आज अल्लाह के फलाने बंदे और बंदी ने तौबा की है, उनकी तौबा करने की खुशी में अल्लाह ताला ने आसमान को मुज़य्यन करने का, सजाने का हुक्म दे दिया, रोशन करने का हुक्म दे दिया। तो मेरे प्यारे भाइयों, एक तो हमें तौबा करना है, गुनाहों से बचना है, और बदनज़री से बचना है, गीबत से बचना है, और मेरे प्यारे भाइयों तकब्बुर से बचना है। ये चंद गुनाह हैं, अगर हम बच गए, रब्बे काबा की कसम आपको विलायत का मकाम हासिल हो जाए, आप वली बन जाएंगे। तो चूंकि ये मसरूफियत का वक्त है, अभी हम अल्लाह का जिक्र चंद मिनट करेंगे, 5-7 मिनट, फिर पूरी उम्मत के लिए दुआ की जाएगी। क़िबले की तरफ रुख कर लीजिए भाई, क़िबले की तरफ बैठ। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जब चंद लोग एक जगह जमा हो करके अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं तो पूरी उम्मत के लिए मगफरत का फ़ैसला हो जाता है, पूरी उम्मत के लिए मगफरत का फ़ैसला। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, जो भी जिक्र करेगा मजलिस ख़त्म होते ही मगफरत का फ़ैसला फरमा देते हैं अल्लाह। बहुत अजमत के साथ अल्लाह की किबरियाई दिल में लेकर के देखिए, बैठ जाओ चंद मिनट। शैतान दुकान का बहाना, ग्राहक का बहाना, ये सब यहीं छोड़ कर जाना, ये दूसरों का है सब। बस अल्लाह को याद कर लो, अल्लाह को राज़ी कर लो। ला इलाहा इल्लल्लाह, बुलंद आवाज से करेंगे हम, ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह। एक मरतबा बहुत ही अजमत के साथ पढ़ लीजिए, सुन करके बुलंद आवाज़ से, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखिए दूसरी तस्बीह का जिक्र है इल्लल्लाह। यहाँ मैं इश्काल दूर कर दूँ आपको कि कभी कभी ऐसा होता है कि बाद लोग एतराज़ करते हैं, इश्काल करते हैं, कभी शैतान जो है थक जाता है लोगों को गुमराह करते करते, तो अपना एजेंट किसी को बना लेता है इंसानों में से, और वो फिर दीन की बातों पर एतराज़ात वो करता रहता है, अल्लाह के बंदों के दिल में शकूक व शुबहात पैदा करता रहता है। तो
तो मेरे प्यारे भाइयों, आप ये समझिए कि वो शैतान ने अपना हम नवा उसको बना लिया और हम उसके शैतान के जाल में फंस जाते हैं। नहीं नहीं, कोई हमें कैसी पट्टी पढ़ाएगा, हम बेवकूफ़ी नादानी के काम क्यों करें। अरे भाई, हम बड़े उलमा से मालूम कर लेंगे, तहकीक कर लेंगे, अगर कोई ऐसी बात होगी तो कोई बात नहीं, जैसे उलमा बताएंगे उस पर अमल करेंगे। तुम्हारी बात का क्या एतबार, तुम दीन का मजाक उड़ा रहे हो, बंदों के दिलों में शक पैदा कर रहे हो, तुम तो फासिक हो, और फासिक की बात का एतबार नहीं। कसमें खा खा करके बयान करे उस लोग गुनाहगार है, अल्लाह का नाफरमान है। तो मेरे प्यारे भाइयों, देखिए ला इलाहा इल्लल्लाह तो कभी कहते हैं, आधा जिक्र क्यों कर रहे थे मेरे प्यारों। बाद अरबी इंग्लिश के जो वर्ड होते हैं उसमें बाद अल्फाज ऐसे होते हैं जो लिखे जाते हैं पढ़े नहीं जाते, और बाद लिखे नहीं जाते पढ़े जाते हैं, महजूफ माना जाता है उसको। तो ऐसे ही इससे पहले इल्लल्लाह से पहले महजूफ है ला इलाहा, क्या महजूफ है ला इलाहा इल्लल्लाह, और भी बहुत सारे महजूफात, जैसे मिसाल के तौर पर ला मकसूदा इल्लल्लाह, ला माबूदा इल्लल्लाह, ला महबूबा इल्लल्लाह। तो इस तरीके से ये आधा जिक्र नहीं पूरा जिक्र है। अरबी का यही कायदा है कि कभी कभी कुछ इबारत महजूफ हो जाती है। इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह। मेरे प्यारों, अब जो है चंद कलिमात में कहता हूँ, उसको भी आप सुनकर कहिए, बड़े ऊंचे कलिमात हैं। ला मकसूदा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा हमारा कोई मकसद नहीं, अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला की खुशनूदी हमें हासिल हो जाए, अल्लाह का कुर्ब हमें नसीब हो जाए, अल्लाह ताला की मोहब्बत हमारे दिल में पैदा हो जाए। अब हम तीसरी तस्बीह का जिक्र करेंगे। ये चूँकि वक्त मुख्तसर है, हमें भी कहीं अभी दूसरी जगह प्रोग्राम में जाना है बाहर के, तीसरी तस्बीह का जिक्र, और आप लोग भी मसरूफ़ हैं। ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने आपको यहाँ जन्नत के अंदर बैठाया। ये जो है जो जिक्र की मजालिस है, ये जन्नत हैं, जन्नत के बाग हैं। मेरे प्यारे भाई, तफसील हदीस आप लोग जानते हैं, अगर आप कहेंगे तो मैं उसको बता भी दूंगा। बाहर कैफ, अब किसी तस्वीर का जिक्र, अल्लाह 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 अल्लाह। माशाल्लाह, अब हम आखिरी तस्बीह का जिक्र करेंगे। हमारे बाद दोस्त अहबाब कुछ दूर बैठे हुए हैं, मैं चाहता हूँ कि उनको ज़्यादा फ़ायदा पहुँच जाए। सुन्नत के मुताबिक जब हम बैठेंगे तो हमें ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा। बिजली का तार दोनों दूर से ऐसे दिखा दें आप, करंट इधर उधर नहीं पहुँचेगा। इसकी बरकत इस मजलिस की, क्योंकि ये एक मजलिस है, जो बाहर बैठे हुए हैं वो अलग मजलिस है, बरकत वहाँ तक ठीक है, जिक्र करेंगे फ़ायदा पहुँचेगा, और टेक लगा करके कोई ना बैठे, ये बहुत बड़ी बेअदबी की बात होती है। तो मेरे प्यारे भाइयों, अजमत के साथ जो भी आ सके, माजूर अगर नहीं है तो अंदर आ करके मिल करके बैठ जाएं भाई। कभी कभी शैतान जो है, बात मैं आपको बता दूं कि अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने दुनिया के मुल्कों तक पहुंचाया दीन की नस्बत पर। अमेरिका में एक मरतबा जो है बहुत बड़ी मस्जिद, और चारों तरफ सोफे लगे हुए हैं,
सब लोग बैठे हुए हैं और बीच में बड़ी कुर्सी डाल दी गई और इमाम साहब ने आकर कहा कि आप बयान फरमाएं, ज़िम्मेदारान कह रहे हैं कि बयान शुरू फरमाएं। मैंने कहा कि किस किसके सामने बयान करूं? कोई इंसान, कोई मुसलमान हमारे दोस्त अहबाब तो कोई है नहीं, एक भी सामने नहीं बैठा, वो सब टेक लगा लगा के बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा कि साउंड सिस्टम इतना उम्दा है कि ये हर तरफ आवाज़ बराबर पहुंचती है, हमें सुनाई देगी, आप बयान फरमाएं। मैंने कहा कि मैं दीन की बात की बेहुर्मती नहीं होने दूंगा। मैंने कहा कि तुम टेक लगा लगा के तकब्बुर में, तुम्हें माल का घमंड है, पाउंड डॉलर का घमंड है, फैक्ट्री का घमंड है। मैंने कहा कि नहीं, मैं अल्लाह के दीन को इस तरीके से जो है बेअदबी के साथ बयान नहीं कर सकता। मैंने कहा मैं चला जाऊँगा। पैर जो है उठते नहीं थे कि बेचारे जल्दी से आ जाएँ, जल्दी से आ जाएँ और इनके दिल से एक रूहानी बीमारी दूर हो जाए। देखो एक बात मैं बताता हूँ आपको कि जब दिल में रूहानी बीमारी होती है, तकब्बुर होता है, तो उसको आप समझिएगा, अगर इसको नहीं समझेंगे, इससे नहीं बचेंगे, तो याद रखो नजात नहीं हो सकती। कितनी ही इबादतें आप हम दुनिया के लोग कर लें, ये अल्लाह वाले बुजुर्गान दीन जो निस्बत मुरीद होते हैं, सबसे पहले दिल को साफ़ करने की कोशिश करते हैं कि किब्र निकल जाए, बड़ाई निकल जाए, बहुत देर में निकलती है। खवास से भी बहुत देर में ये चीज़ निकलती है, और यही निकल जाए, तवादो पैदा हो जाए, मेरे प्यारो अल्लाह का विलायत हासिल हो जाती है। तो मैं बड़ी दुआएं मांगता रहा। मैंने कहा या अल्लाह, ये इस तरीके से बैठे रहेंगे और कैसे मैं बयान कर सकूंगा, ये तो कुरान हदीस की बेअदबी है। फिर मैंने कहा कि मैं अब चल रहा हूँ, मैं बयान नहीं करूँगा। अरे बाहर तक जूता पहनने लगा, फिर भी नहीं। फिर मैंने कहा कि याद रखो, अल्लाह ताला जानी को और गुनाहगारों को, बड़े से बड़े गुनाहगारों को मोहलत देते हैं कि अब तौबा कर ले, लेकिन जिसके दिल में तकब्बुर होता है, अल्लाह ताला उसको मोहलत नहीं देते, फौरन अदाब में मुब्तला कर देते हैं, उसको पता भी नहीं चलता। सबसे बड़ी अदाब ये होता है कि उसकी उम्र घटा दी जाती है। तो मेरे प्यारे भाइयों, उसकी अलामत ये समझो कि जैसे मिसाल के तौर पर जो खूबी तवादो यहूदियों में नसारा में है, मेरे प्यारे भाइयों हमारी खूबी वो लेकर चले गए। जैसे मिसाल के तौर पर आप लोग तो जानते हैं कि वहाँ पे यूके वगैरह में ट्रेन का टिकट जो है हवाई जहाज़ से ज़्यादा होता है, और सुबह को तो 800 पौंड 1 लाख का टिकट जो हिंदुस्तान के एतबार से 70,000 80,000 का, फिर दोपहर को वही जो है वो बहुत मामूली पैसे का रह जाता है। लेकिन चूंकि जोहर में प्रोग्राम में जाना होता है तो ट्रेन से हम जाते हैं। तो हमने उसमें देखा कि यहूद नसारा, अगर आप बैठ कहीं खड़े हैं, वो आपने कह दिया कि स्कूज में मैं आपको मुतवज्जा करना चाहता हूँ, वो हट भी जाएगा और माफ़ी मांगेगा, सॉरी सॉरी, माफ़ करिएगा, आपको तकलीफ हुई। कभी मुसलमान को देखा माफ़ी मांगते हुए? मोटरसाइकिल लेकर के अगर खड़ा हो जाएगा रोड पर सीना तांग करके, और अगर आपने कहा कि रास्ते के हक को पहचान वाजिब है, वो कहेगा उधर से नहीं निकल के जा सकता। तकब्बुर का पहाड़, तकब्बुर नहीं, तकब्बुर का पहाड़ मौजूद है। और अगर कम तकब्बुर है तो क्या करेगा कि कम से कम ये कहेगा घूरेगा, ये भी तकब्बुर है, और नहीं घूरेगा तो कम से कम मुँह फेर लेगा, फिर भी तकब्बुर है। ये अपने आप को मैं चंद अलामतें बताता हूँ, अगर आपने इसको परख लिया कोई दूसरा नहीं बताएगा, आपको बताएगा ही नहीं। आप भी तकब्बुर में बात करेंगे, वो भी तकब्बुर में, वो भी तकब्बुर में, सबके दिल में तकब्बुर मौजूद है और पता नहीं चलता। लेकिन मेरे प्यारों, ये बहुत बड़ी तबाही, रमज़ान हमारा बर्बाद हो जाएगा। एक दो मिनट में मेरी बात सुन लो मेरे प्यारों, मत जाना, सुन करके जाना। देखिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से उनकी कौम ने मालूम किया कि इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ा आलिम कौन है। तो चूंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल थे, साहिब किताब, तो बात तो सही थी कि सबसे बड़े आलिम वो थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं सबसे बड़ा आलिम हूँ। अल्लाह ताला ने वही भेजी, ऐ मूसा तुमने ये क्या कह दिया कि तुम सबसे बड़े आलिम हो? तुमको तो यूँ कहना चाहिए था, तवादों का जुमला इस्तेमाल करना चाहिए था,
अल्लाह ताला मेरा खालिक और मालिक परवरदिगार जानता है कि कौन ज़्यादा इल्म वाला है। फिर अल्लाह ताला ने उनकी थोड़ा सा मतलब झजोड़ने के लिए कि कभी ऐसे जुमले इस्तेमाल ना हों ज़ुबान से बेअदबी वाले, अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा, तुमसे ज़्यादा इल्म वाला तुम्हारा भाई खिदर अलैहिस्सलाम मजमाउल बहरैन में मौजूद है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये जुमला निकाल ही दो बिल्कुल, अगर ये नहीं निकला हमारी ज़िंदगी से तो हम पूरी ज़िंदगी फासिक रहेंगे, हम मोमिन नहीं बन सकते। मुसलमान तो रहेंगे लेकिन मोमिन नहीं बन सकते, अल्लाह की विलायत हमें हासिल नहीं हो सकती। मेरे प्यारों, दिल की आवाज़ में बता रहा हूँ कि रात दिन जो है ऐसे बोल हम अर्ज़ुबान से निकलते हैं, जैसे कोई कहता है अपनी औलाद को, मुझे अपनी औलाद पर बड़ा फ़ख्र है। मेरे प्यारो, फ़ख्र तो इबलीस का काम है, शैतान का काम। मुसलमान फ़ख्र करता है, मुसलमान तो नेमत पर शुक्रिया अदा करता है। ये कहना चाहिए था कि ऐ परवर, देखो अल्लाह का करम है, फ़ज़ल है, एहसान है कि अल्लाह ताला ने ताशियार फरमा बरदार खिदमत गुजार मुझे बेटा अता फरमाया, और बेवकूफ़ ज़ुबान से कह रहा है, शैतान का जुमला इस्तेमाल कर रहा है कि हमें फ़ख्र है। और ये सब लोग बोलते हैं एक दूसरे से, हमें अपने कारोबार पर फ़ख्र है, हमें उन पर फ़ख्र है। तो मेरे प्यारे भाइयों, हरगिज़ फ़ख्र का जुमला कभी इस्तेमाल न करें। कभी कभी कोई जुमला ज़ुबान से निकालता है और लोग 20 साल से, कुछ उलमा थे बिरून के यहाँ के नहीं, तो उन्होंने जो है कहा कि हज़रत आप, हम चाहते हैं कि थोड़ी देर हमारे साथ वक्त गुजारें, आप हमारी कुछ इसलाह करें। मैंने कहा कि दिल की आवाज़ है या ऊपर से तुम कह रहे हो? मैंने कहा सोच के बताना। फिर कहने लगे आप कोठियों में महल में आप जाके आराम करेंगे, हमारे साथ मस्जिद में थोड़ा रहिए ना आप, हम अपने घर बार छोड़ के आए हैं। मैंने कहा कि ठीक, अच्छी आलिम। तो मैंने कहा कि ठीक है, लेकिन मैं तन्हाई में बताऊंगा ज़रूर तुमको जो चूक होगी, और नहीं चूक होगी तो मैं तस्दीक करूंगा तुम्हारी। तो बयान शुरू किया उन्होंने, बयान शुरू करते ही उन्होंने कहा कि हमें फ़ख्र है कि हमें ईमान मिला, और फिक्र है कि ईमान को कैसे बचाकर मौत तक ले जाएं। मैंने बाद में उनसे कहा, मैंने कहा कि आप आलिम हैं और आपको ये पता नहीं चला कि ये फ़ख्र करना शैतान का काम? आप ये कहते कि अल्लाह का फ़ज़ल है, एहसान इनाम है कि अल्लाह ताला ने अपने फ़ज़ल करम से हमें ईमान की दौलत से नवाजा। कोई किसी काबिलियत से, माल से, सवांग से कोई थोड़े ही मोमिन बनता है, ये कोई हमारे मीरास थोड़े ही है। अल्लाह का फ़ज़ल है, एहसान है कि अल्लाह ने हमें ईमान की दौलत से नवाजा, वरना अल्लाह चाहते हमें पत्थर बना देते, कुत्ता बना देते, खिंजीर की शक्ल में पैदा कर देते, हमारा कौन सा एहतजाज काम आता। फिर लेकिन जो लोग बिरून के होते हैं वो इंसाफ वाले होते हैं, उन्होंने उनको पकड़ लिया, कहने लगे हजरत जी इन्होंने हमें जो है 20 साल से हमें भी गुमराह किया, हम भी यही जुमले बोलते थे हर वक्त, हम भी यही जुमले। तो उन्होंने कहा कि देखो माफ़ी मांगो हजरत से। मैंने कहा मुझसे क्या माफ़ी मांगना, परवरदिगार आलम से माफ़ी मांगो, मुझको तो तुमने ज़बरदस्ती रोका कि बताओ मेरी गलती को। मेरे प्यारे भाइयों, फिर हम एक बात बता रहा हूँ, लोगों को पता नहीं चलता कि हमसे गलतियाँ होती रहती हैं। बहुत बड़ा बिरून की बात है, जगह नहीं बताऊँगा, कोई गिबत मकसूद नहीं, किसी का नाम नहीं लेता मैं। दस्तरखान बिछाया गया, दुनिया की नेमतें सज गई उसके ऊपर, और हमको तो जो है न ठंडा मुआफ़िक आता है न मीठा मुआफ़िक आता है, हम तो बीमार आदमी थोड़ा सा जो है बहुत परहेज़ का खाते हैं। तो सब लोग नाश्ते पे बैठे हुए थे, तो जो बड़े आलिम थे उनमें वो कहने लगे कि मुरब्बी लोग मुरब्बा खाते हैं, मुरब्बी लोग मुरब्बा खाते हैं, मुरब्बी लोग मुरब्बा खाते हैं, और ठीठी ठीठी ठी सब हंस रहे बिल्कुल। मैंने फिर तन्हाई में उनसे कहा कि मौलाना आपको मालूम है कि मुरब्बी कौन है? जब मुरब्बी मुतलक बोला जाता है, अल मुतलक युतलक युरादु बिही फर्दुल कामिल, अल्लाह की ज़ात मुराद होती है। जब कहा जाए मुरब्बी, मुरब्बी हकीकी अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह तरबियत करने वाले हैं। मैंने कहा अल्लाह ताला मुरब्बा खाते हैं क्या? ज़ुबान से नाशाइस्ता जुमले इस्तेमाल करते हो।
तो मेरे प्यारो, उन्होंने कहा कि अब हमें पता चला कि उलमा की सोबत में बैठने से हमें कितना फ़ायदा होता। वो सब लोग जो है बेचारे, उनके साथ और भी जो थे कारोबारी बिजनेसमैन, वो ऐसे नहीं कि यूं क्यों कह दिया उन्होंने, अगर हक बात है फौरन कबूल करते हैं उसको। तवादो, तवादो यही होती है कि हक बात फौरन कबूल किया जाए। और उलमा की मजलिस में आप बैठेंगे तो आपके दिल की सफाई होगी, वो आपका इलाज करेंगे। और नहीं भाई, देखो डॉक्टर अलग अलग होते हैं, डॉक्टर जो आपके जिस्म का इलाज कर देगा, लेकिन दिल जो बीमार है, इसके अंदर हसद है, कीना है, बुग्ज है, इनाद है, कोई थर्मामीटर नहीं है, ये अल्लाह वाले ही बताएंगे कि ये जो है तुम्हारे अंदर रूहानी बीमारी है, तुम इसको दूर करो। जैसे मिसाल के तौर पर एक साहब थे, अभी हमारे साथ मालेगांव से एक साहब आए, हमारे खादिमों में से बेचारे, माशाल्लाह बहुत अच्छे, तहज्जुद गुज़ार, नेक, सब सारी खूबियाँ उनके अंदर, लेकिन लिबास थोड़ा उनका अच्छा नहीं था, मतलब कमीज़ टाइप का, और जैसे कमीज़ पहले चलती थी उस तरीके से। मैंने कहा कि भाई या तो एक शक्ल इख्तियार करो, या तो आप में हम में मोहब्बत है तो या तो मैं आपका लिबास पहनना शुरू कर दूँ, या आप मेरे जैसा लिबास पहनना शुरू करो। आप कहो तो मेरे लिए कमीज़ एक बनवा दो, मैं कमीज़ ही पहनना शुरू कर दूँ। वो थोड़े ही कहेंगे कि आप कमीज़ पहनिए, तो कहने हजरत आप क्या बात कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं, बिल्कुल यही तय करना पड़ेगा आपको। तो अब वो दलील शैतान दिलवाते हैं ना, कहने लगे कि अल्लाह का शुक्र एहसान है कि जब से मैं होश संभाला है। मैंने कहा तुम क्या कहना चाहते हो, ये तकवे का लिबास नहीं है, तुम दलील दे रहे हो, किब्र की अलामत है। एक तो गलत काम हो रहा है, मतलब हराम काम नहीं, खिलाफ औला, अरे बात समझ में आ रही नहीं है, खिलाफ औला काम हो रहा है और तुम उस पर जो है दलीलें दे रहे हो, ये तकब्बुर की अलामत है। फौरन कबूल किया उन्होंने, कहा कि हजरत कभी मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैंने कहा कभी ऐसी हरकत ना करना। तो मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, हमने जिक्र इल्लल्लाह की तस्बीह हो गई ना हमारी, अब हैं चौथी, चौथी बाकी है, जल्दी से कर लो इसको पूरी भाई। इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह। देखिए क्योंकि वक्त बहुत जो है मसरूफियत का है, बाएं छाती से दो उंगुल नीचे इंसान का दिल है, बाएं छाती से दो उंगुल नीचे इंसान का दिल है। मैं आपको एक बात ये भी बता रहा था कि रोना ये अल्लाह के खौफ से सुन्नत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और हमें, हम इसी सुन्नत को छोड़ बैठे हैं, दुआएं खूब लंबी लंबी मांगेंगे लेकिन रोते नहीं, रोने की कोशिश नहीं करते। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला जिससे नाराज़ होते हैं तो रोने की नेमत उससे छीन लेते हैं, उसको रोना नहीं आता। बाद मुतकब्बिरीन दावा करते हैं कि भाई हमें किसी बयान में रोना नहीं आता, हमें तो किसी दुआ में रोना नहीं आता। अरे मुतकब्बिर रोना नहीं आता, अल्लाह तुझसे नाराज़ हैं, परवरदिगार आलम तुझसे नाराज़ हैं कि रोने की तौफीक और नेमत तुमसे छीन ली। मेरे प्यारे भाइयों, ये बहुत बड़ी सआदत है, आंसुओं का एक कतरा छलक कर रुखसार पर आ जाए अल्लाह के खौफ से, रब्बे काबा की कसम पूरी ज़िंदगी के गुनाहों के समुंदर को बहा कर ले जाएगा। चाहे गुनाह कितने ही हो जाएं किसी के, लेकिन अल्लाह की रहमत से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो मेरे प्यारों, रोने की कोशिश करोगे इंशाअल्लाह तन्हाई में, मैं नहीं कहता कि मजमे में हर वक्त बैठ करके, तन्हाई में 5 मिनट, रमजान का मुबारक दिन, एक मरतबा रोगे 70,000 मरतबा रोने का सवाब मिलेगा आपको। तो मेरे प्यारे भाई, सभी इनका लफ्ज कसरत के लिए इस्तेमाल होता है, तो ये आदत डालो तन्हाई में बैठ करके तहज्जुद के वक्त। मत देखो कि फना आदमी जो है, जैसे हम लोग तो क्या करते हैं कि किसी ने कोई मजाक उड़ाएगी, देखो कैसे गर्दन हिला हिला के दुआ मांग रहा था, अब दुआ मांगने को छोड़ देते हैं। आपको मालूम ये बहुत बड़ी दयाकारी है, इसका मतलब कि मखलूक को दिखाने के लिए तुम रो रहे थे या दुआ मांग रहे थे। मेरे प्यारे भाइयों, ऐसी रूहानी बीमारियों से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हमें अपना वली बना ले। बदगर्दन झुका लीजिए, देखिए बाएं छाती से दो उंगुल नीचे इंसान का दिल है, बाएं छाती से दो उंगुल नीचे इंसान का दिल है, और गर्दन झुकाइए दिल की तरफ, ऐसे गर्दन झुकाइए दिल की तरफ, बाएं तरफ, बाएं तरफ, दाएं तरफ नहीं, बाएं तरफ, हाँ बाएं तरफ, ये है बाएं तरफ। और
आंख बंद कर लीजिए और पूरी जिंदगी के गुनाहों को याद करके दिक्कत पैदा करें, रोने की कोशिश करें। रब करीम मश कर लीजिए ताकि तन्हाई में आपको रोना आ जाए। ऐ रब करीम पूरी जिंदगी हमारी गीबत में, चुगलखोरी में, तकबुर में, हसद में, रोदा रख रख करके बदनजरी करने में बर्बाद हो गई। अल्लाह हमें माफ फरमा दीजिए। इलाह अलमीन रहम फरमाइए, करम फरमाइए। अल्लाह गुनाहों के समुंदर में डूब रहे हैं, रहमत की रस्सी डाल कर निकाल लीजिए। अल्लाह के नाम की जरब आपके दिल में लगाऊंगा इलाजन, जिससे दिल में नरमी पैदा होती है, रोना आता है। अल्लाह रब करीम बड़े गुनहगार हैं, अल्लाह माफ फरमा दी। रमजान की मुबारक सातों की बरकत, तेरे लाडले पैगंबर का सदका, अल्लाह माफ फरमा दीजिए, पूरी उम्मत को माफ फरमा दीजिए। रब करीम पूरी उम्मत को माफ फरमा दीजिए, उम्मत बड़ी गुनहगार है। ऐ रब करीम जब आप नाराज होते हैं अपने बंदों को अपने यहाँ बुला लेते हैं। ए रब करीम पूरी दुनिया खाली हो गई बुजुर्गों से, वलियों से, 5,000 से ज़्यादा जिनके लाखों मुरीदीन थे लॉकडाउन में, अल्लाह आपने बुला लिया। अल्लाह जो मौजूद हैं इनकी उम्रों में बरकतें अता फरमा दिया, इनका रहमत वाला साया हमारे सरों पर कायम दायम फरमाइए। अल्लाह या अल्लाह किससे मांगे कहाँ जाए, किससे कहें और बंदों का हाजत रवा कौन है, कौन मकबूल है कौन मरदूद है, बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है। कौन जानता है अल्लाह ताला के दरबार में कौन मकबूलियत वाला है, कौन रादे दरगाह है, कौन अल्लाह के दरबार से दुरदुराया गया, भगाया गया, निकाला गया। पता नहीं हमारा शुमार किन लोगों में से है। ए अल्लाह हमें अपने दरबार से दुरदुराए जाने वालों में शुमार न फरमाना। अगर आपके दरबार से हम भगा दिए गए, निकाल दिए गए, तो हमारा कहाँ ठिकाना होगा। है अल्लाह करम फरमा दीजिए। जब नाम आमाल तौले जाएंगे अदलगी तराजू पर, तब पता चलेगा कौन कामयाब कौन नाकाम। जब तुलेंगे आमल सबके मीजान पर, तब खुलेगा कि खोटा खरा कौन है। सबका दाता है तू, सबको देता है तू, और तेरे बंदों का तेरे सेवा कौन है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ज़ाहिरी आँखों को खोल लीजिए, माशाअल्लाह सबकी आँखें अश्कबार हो गईं, सबको रोना आया। रब काबा की कसम, करोड़ों की दौलत खर्च करके ये आप मफ़रत नहीं तलब कर सकते मेरे प्यारों आंसू का। सिर्फ आँखें नम हो जाएं आंसुओं से, उसी पर मफ़रत का फ़ैसला है। अब देखिए मेरे प्यारे भाइयों, अब हम तौबा करने का तरीक़ा जो है सीख लें कि तौबा कैसे की जाती है। बाद अहबाब ने मुरीद होने का इरादा जाहिर फरमाया। बहर कैद मैं कलिमात जो है कहलवाता हूँ तौबा के, कि बाद वो लोग जो किसी अल्लाह वाले से मुरीद हैं, मुनसलिक हैं, वो इन कलिमात को तौबा की नियत से कहेंगे, और जो मुरीद अभी तक नहीं हुए या मुरीद हुए थे शेख का इंतकाल हो गया, तो वो मुरीद होने की नियत से अगर चाहें तौबा के वो मुरीद होने की नियत से इन कलिमात को कहेंगे। बस एक दो मिनट में ये प्रोग्राम मुकम्मल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि कफा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफा, अम्मा बाद,
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. جو کلمات کہلوا رہا ہوں پورا مجمع ان کلمات کو کہے لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں. ایمان لایا میں اللہ پر اس کی تمام آسمانی کتابوں پر اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں پر اور اللہ تعالیٰ کے تمام رسولوں پر اور تمام فرشتوں پر قیامت قائم ہونے پر مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر. تقدیر برحق ہے اچھی ہو یا بری سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. توبہ کی میں نے کفر سے شرک سے بدعت سے چوری سے زناکاری سے کسی پر بہتان باندھنے سے کسی کا ناحق مال کھانے سے تکبر سے غیبت سے چغل خوری سے بدگمانی سے حسد سے اور چھوٹے بڑے تمام گناہوں سے عہد کیا میں نے انشاءاللہ آئندہ کوئی گناہ نہیں کروں گا اور اگر ہو جائے گا فوراً توبہ کر لوں گا. یا اللہ ہماری توبہ قبول فرما. بیعت کی میں نے مرید ہوا میں چاروں سلسلے میں چاروں سلسلوں کے تمام بزرگان دین کے واسطے سے حبیب الرحمن کے ہاتھ پر. یا اللہ ہمارے مرید ہونے کو قبول فرما بواسطہ حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب اور حضرت مولانا عبدالجبار صاحب اور حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم کے واسطوں سے حبیب الرحمن کے ہاتھ پر. یا اللہ ہمارے مرید ہونے کو قبول فرما. بس ماشاءاللہ درود شریف پڑھ لیجئے ایک مرتبہ جلدی سے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں معمولات کا پرچہ جو ہے اردو میں، ہندی میں، گجراتی میں، انگلش میں، جس زبان میں آپ لینا چاہیں آپ اس کو لے لیجئے. اور یہ معمولات کا پرچہ سب ایک ساتھ نہیں کرنا ہے. ذکر جہری ابھی آپ کو نہیں کرنا ہے. ابھی آہستہ آہستہ جو معمولات کے اندر لکھے ہوئے ہیں وہ سب حدیث کے اعمال ہیں. بخاری شریف کی آخری حدیث ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، تیسرا کلمہ درود شریف ہے، استغفار ہے، کچھ دعائیں ہیں،
इसको जो है आपको पढ़ना है, सिर्फ सुबह शाम आप खुद मुतय्यन कर लीजिए, 10 मिनट सुबह 10 मिनट शाम, इसको पाबंदी से करिए। ज़्यादा हो जाए तो और तौफीक, अल्लाह ताला और तौफीक अदा फरमाए भाई। और फिर जो है उसके अंदर 58 नंबर एक मोबाइल आखिर में है, वो मेरा अपना नंबर है, 2.5-3 महीने में, 2 महीने में, दिन में 10 और 12 के दरमियान अगर आप कुछ मालूम करना चाहें तो मालूम कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा फ़ोन करेंगे तो किसी से बात नहीं हो पाएगी, हर वक्त अंगेज जाएगा, इसलिए बिला वजह जो है लंबी बात न की जाए। पहले से लिख करके रखिए कि क्या क्या पूछना है, जल्दी जल्दी मैं बता दूंगा और फिर फ़ौरन बात हो जाएगी, दूसरों को मौका मिल जाएगा। बस पूरी उम्मत के लिए दुआ कर लीजिए। ये हाजी नईम साहब हैं हमारे रफ़ी के सफ़र, उनसे आप मामूलात का पर्चा ले लीजिए। जो किसी और अल्लाह वाले से भी बैत हैं, कोई भी जो है वो जो है उस मामूलात को कर सकता है, हदीस के आमाल हैं। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى إله العالمين اپنے فضل و کرم سے ہمارے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما اے رب کریم उम्मत के अंदर है अल्लाह बहुत सारे गुनाह वबाई तौर पर आम हो चुके हैं, लोग उसको गुनाह नहीं समझते। ऐ अल्लाह पूरी उम्मत की अल्लाह तकब्बुर से हिफाजत फरमा, रियाकारी से हिफाजत फरमा, कीना से हिफाजत फरमा, हसद से हिफाजत फरमा, बुग्ज़ व इनाद से हिफाजत फरमा, बदनज़री से हिफाजत फरमा, चुगलखोरी से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह ज़ाहिरी बातनी तमाम गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमा, पूरी उम्मत की मगफरत फरमा, पूरी उम्मत की इस्लाह फरमा, पूरी उम्मत के लिए हिदायत के फैसले फरमा, पूरे आलम में इस्लाम का बोलबाला फरमा, इस्लाम और ईमान वालों को सरबुलंदी अता फरमा, इज्जत कुव्वत हिम्मत दानाई हिकमत अमली अता फरमा, हम सब का खातिमा ईमान पर फरमा, इत्तेबाए सुन्नत की तौफीक नसीब फरमा। इलाहल आलमीन जो बीमार हैं मरीज हैं इस मजमे में या इनके घर वाले बीवी बच्चे अहल वयाल, ए अल्लाह सबको शिफाए कुल्ली अता फरमा, पूरे सूरत के बसने वाले मर्द औरत जवान बुजुर्ग बच्चे, ए अल्लाह सबको छोटी बड़ी बीमारियों से नजात अता फरमा, तमाम मरीज़ों को सेहत के ख़जाने से सेहत याबी अता फरमा, शिफा के ख़जाने से शिफा अता फरमा। ऐ रब करीम पूरी उम्मत को और पूरी दुनिया के तमाम इंसानियत को हर किस्म की मोहलिक बीमारियां, हर किस्म के वायरस और ख़ास तौर से कोरोना वायरस जैसी मोहलिक तबाही मचाने वाली बीमारियों से, ए अल्लाह हमारी पूरे मजमे की, इनके घर वालों की, पूरी सूरत के रहने वालों की और पूरी दुनिया के मुसलमानों की अल्लाह पूरी पूरी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह मोहलिक बीमारियों को कोरोना वायरस जैसे, ए अल्लाह मोहलिक बीमारियों को हमेशा हमेशा के लिए पूरी दुनिया से ख़त्म फरमा दे। ए अल्लाह बलाओं का बीमारियों का ख़जाना आप ही के पास है, ए अल्लाह बलाओं और बीमारियों के ख़जाने को अल्लाह हमेशा के लिए उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बंद फरमा दे। अल्लाह पूरे मजमे की दिली मुरादें पूरी फरमा, पूरे सूरत वालों की तमाम मकासद में कामयाबी अता फरमा। ए अल्लाह पूरे मजमे और सूरत के बसने वाले, ए अल्लाह मर्द औरत, ए अल्लाह उनकी रोज़ी में, तजारत में, कारोबार में अपनी शान रहमत की वसअत के बकदर तरक्की अता फरमा। लॉकडाउन में अल्लाह बड़े हालात बिगड़ गए, लोगों के कारोबार अल्लाह ख़त्म हो गए, ए अल्लाह असर ना उम्मत मुस्लिमा को, ए अल्लाह बेहतर से बेहतर, आला से आला, ज़्यादा बेनिफिट और ज़्यादा नफ़े वाले बिजनेस अल्लाह उम्मत को अता फरमा दे। ए अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को मालदारी अता फरमा दे। रिस्क की तंगी बहुत बड़ी आजमाइश है, लोग नाशुक्री कुफ्र तक पहुँच जाते हैं, ए अल्लाह सबको मालदारी अता फरमा, ए अल्लाह सबको खुशहाली अता फरमा, ए अल्लाह जो जिस परेशानी में, प्रॉब्लम में, मुसीबत में, अल्लाह सबको दूर फरमा। ए अल्लाह जितने मुसलमान भाई, ए अल्लाह जेलों में बेगुनाह या किसी गुनाह की वजह से महबूस हैं, जिंदान में, जेल में, कैद खाने में, ए अल्लाह उनको तौबा की तौफीक अता फरमा और बाइज्जत रिहा बरी फरमा दे।
اے رب کریم ہمارے روزوں کو قبول فرما، تراویح کو قبول فرما، اسی مجلس میں اے اللہ ہمارے لیے ہم نے توبہ کی ہے، اے اللہ ہمارے لیے مغفرت کا فیصلہ فرما دے، ہم نے ذکر کیا ہے، اے اللہ ذکر کرنے کی وجہ سے بھی مغفرت کا فیصلہ فرما دے، اے اللہ پورے صورت والوں کے لیے مغفرت کا فیصلہ فرما دے، اے اللہ سب کو تقوی والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ رمضان کا روزہ گزرتا چلا جا رہا ہے، اے اللہ ہمارے اندر تقوی پیدا نہیں ہوا، گناہوں کو ہم نے نہیں چھوڑا، اے اللہ ہمارے روزے برباد ہو گئے، اے اللہ اب سے ہمارے اوپر کرم فرمائیے، اے اللہ رمضان کی قدر و منزلت عظمت کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔